तो हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ए छोटू लैब एंड स्टूडियो नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज हमारा एडिटिंग कोर्स का डे 10 है। तो आज शायद हमारी एडिटिंग कोर्स का लास्ट डे है। ओवरव्यू कर लेते हैं कि हमने पिछले 9 दिनों में क्या क्या चीज सीखी है। सबसे पहले हमने सीखा था एक्सेप्ट रेशियो, उसके अलावा हमने जो है म्यूजिक लगाना, वॉइस ओवर, और उसके बाद जो है फेस बदल होगी, स्टिकर वगैरह किस तरीके से ऐड कर सकते हैं, टेक्स्ट थी, ऑटो कैप्शन थी, इसके अलावा वीडियो मास्किंग थी, और क्रोमा की का यूज था, बैकग्राउंड रिमूव था, अनवांटेड जो सीन होते हैं, क्लिप्स होते हैं, वो किस तरीके से हम अपनी वीडियो में जो है खत्म कर सकते हैं, उनके नए जो क्लिप्स हैं वो किस तरीके से रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि ट्रिमिंग, कटिंग वगैरह, वो चीज हमने सीखी थी। इसके अलावा जो है हमने सीखा था इफेक्ट्स वगैरह, एनिमेशन। इसके अलावा जो हमने स्मूथ स्लोमो सीखा था। इसके अलावा जो वीडियो की स्पीड वगैरह होती है वो सीखी थी। और तो आज जो हमारा टॉपिक रह गया है, आज हमारा टॉपिक रह गया है कि किस तरीके से हम अपनी वीडियो को रिवर्स कर सकते हैं, किस तरीके से हम जो है अपनी वीडियो को किसी सीन को जो है फ्रीज कर सकते हैं। इसके अलावा किस तरीके से जो है हम अपनी वीडियो की रिप्लेस कर सकते हैं सीन वगैरह। तो छोटी छोटी चीजें हैं जो रह गई थी, तो आज जो है हम जाने के नेविगेशन वगैरह हो गए, थोड़ा सा इस चीज को जो है डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारा जो कोर्स है आज इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। और इसके अलावा जो चीज मुझसे रह गई हो वो आप जो है मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, मुझसे शेयर कर सकते हैं कमेंट में। और इसके अलावा हमारा जो फेसबुक का ग्रुप है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर जो है अक्सर Q&A वीडियोस वगैरह होती रहती है। और इसके अलावा बहुत से लोगों ने ग्रुप ज्वाइन कर रखा है, तो वहां पर जो है लोग प्रोजेक्ट्स वगैरह शेयर करते रहते हैं, तो वहां पर आपको जो है बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। तो उसको आपने ज्वाइन कर लेना है, मैं याद से लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए आपको मोबाइल फोन की स्क्रीन की तरफ ले चलता हूँ, आज का हमारा टॉपिक जो है वो कवर कर देते हैं। तो भाई साहब, सबसे पहले हम InShot ऐप ओपन कर लेते हैं, यहाँ वीडियो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ न्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना एक प्रोजेक्ट हम चूज़ कर लेते हैं। प्रोजेक्ट को चूज़ करने के बाद इन ऑप्शंस को आपने जो है स्क्रॉल करना है साइड की तरफ। तो यहाँ पर ऑप्शन आपको नज़र आएगा ओपेसिटी का, सबसे पहले इस पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप वीडियो की ब्राइटनेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं। उसके बाद ठीक है निशान पर क्लिक करेंगे और साइड में यहाँ पर इसके आपको ऑप्शन नज़र आ रहा होगा रिप्लेस का, इस पर क्लिक करते ना मोबाइल फ़ोन की गैलरी ओपन हो जाती है। अगर आपका प्रोजेक्ट गलत चूज़ हो गया है तो इस पर क्लिक करेंगे और अपना प्रोजेक्ट जो है वो चेंज कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद अगर आप दो क्लिप्स को जो है सेपरेट कर लेते हैं इस तरीके से, जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ, एक क्लिप को चूज़ करने के बाद अगर आप यहाँ रीस्विच के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो उस क्लिप को जो है आप ओवरले कर सकते हैं, यानी कि पिप कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं जिस तरीके से मैंने किया है। अच्छा, उसके बाद आपने उसी क्लिप को चूज़ कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन नज़र आएगा सेपरेट करने के बाद। ठीक है, यहाँ रिप्लेस के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो अपना एक जो क्लिप है वो आप रिप्लेस भी कर सकते हैं, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, अनवांटेड क्लिप हटा के अगर दूसरा ऐड करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आपने साइड में आपको ऑप्शन नज़र आएगा डुप्लीकेट का, तो यहाँ पर आप जो है डुप्लीकेट कर सकते हैं अपनी वीडियो को। यहाँ पर रोटेट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो अपनी वीडियो जो है वो आप रोटेट कर सकते हैं, तो साथ ही फ्लिप भी कर सकते हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद ठीक है निशान पर क्लिक करेंगे और अब आ रहा है इंपॉर्टेंट ऑप्शन फ्रीज़ का, इस पर आपने क्लिक कर देना तो जो आप देख सकते हैं वीडियो फ्रीज़ हो गया है सीन। यहाँ से उसकी ड्यूरेशन आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद जहाँ पर जो क्लिप आपने जो है फ्रीज़ कर रहे हैं वहाँ पर आपने इस लाइन को रखना है जो वीडियो की ड्यूरेशन वाली होती है। उसके बाद आपने जो यहाँ फ्रीज़ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है तो वो सीन जो है वो फ्रीज़ हो जाता है, ये आप देख सकते हैं। सारे ख़त्म कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आपको साइड में नज़र आ रहा है रिवर्स का, इस पर आप क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं। इस पर पहले क्लिक कर लें, भाई साहब क्या कर रहे हैं। यहाँ रिवर्स के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपकी जो वीडियो है वो रिवर्स होना शुरू हो जाती है, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, थोड़ी देर लगती है, शायद वीडियो की लेंथ के हिसाब से जो देर लगेगी और वीडियो जो है वो रिवर्स हो जाएगी। ये देख सकते हैं फिलहाल रिमाइंडिंग हो रही है, कंप्लीट हो गई है। अब देख सकते हैं ये वीडियो जो है वो ख़ास रिवर्स नहीं हुई होगी, तो सिर्फ मैंने आपको जो है वो करने के दिखा दिया कि इस तरीके से अगर आप अपने किसी सीन को या वीडियो को रिवर्स करना चाहते हैं तो सेपरेट करके, अगर किसी खास सीन को रिवर्स करना चाहते हैं तो वो आपने सेपरेट कर लेना है और उसके बाद यहाँ रिवर्स का ऑप्शन आपने चूज़ कर लेना है, तो ये वीडियो आपकी जो है वो रिवर्स भी हो जाएगी। तो ये तो था हमारा ओवरऑल जो है एडिटिंग कोर्स जो एंड हो गया है। सारे के सारे ऑप्शन InShot के मैंने आपको जो क्लियर करके बता दिए हैं। तो फ्रेंड्स, आज की थी हमारी वीडियो। उम्मीद कर रहा हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। इसके अलावा जो हमारा बाद में आने वाला कोर्स है वो है फोटो एडिटिंग के हवाले से हमारा एक कोर्स होगा। उसमें जो है बेसिक चीजें आपको जो हम सारे के सारे क्लियर करा दूंगा, जिस तरीके से वीडियो एडिटिंग कोर्स में मैंने क्लियर की है उसका जो है सारा कुछ मैंने रेडी कर लिया। सिर्फ रिकॉर्डिंग वगैरह जो है वो रहती है, तो उसको जो है हम जल्दी अपलोड कर देंगे चैनल पर, वो आपने देखना है और सीखना है। और इसके अलावा जो ट्यूटोरियल्स वगैरह होते हैं वो तो हम जो है रूटीन के साथ या वक्त के साथ जो कभी शेयर करते रहते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।